तो सांग मैंने पिला माननकु ब्रोंकाइटिस बा निमोनिया भली समस्या भोगिबाकू पड़िथाय। कारण आपण जानिथिबे छोट पिला माननकु निमोनिया होइथिले सेमानकर अवस्था गंभीर हो जाए। निमोनिया कारण रे प्रत्येक वर्ष आम देश में हजार हजार पिला मानकर मृत्यु मध्य होइथाय। तो यही रोग पिला मानक ठारू आरंभ करी वयस्क व्यक्ति पर्यंत भी होइथाय। तो यही रोग रे आपनक फुसफुस संक्रमित होता है और फुसफुस रे पानी भरी जाए। तो ठीक समय रे यार लक्षण जानी जदि आपण चिकित्सा करेंगे ना तेबे यही रोग गंभीर रूप नहीं पारे। तेबे आउ डरिबा सांग माने किछि नहीं। तो आज मु आपण मानक पई एपरि एक रेमेडी नहीं आसी जहाँ जदि आपणक निमोनिया द्वारा आपणक छाती रे जदि जमा होइथिबा कफ बा आपणक छाती रे कष्ट पूरा पूरी दूर होई जिवो। तो सेथि सांग माने एति आमे नबा दुईटी अरख पत्र। आपण तो समस्त अरख पत्र जानिथिबे चिन्हिथिबे रास्ता कड़े प्राय बहुत सहज मिल जाए। तो दुईटी अरख पत्र नेबे एवं ताकू धोईकी आगे परिष्कार करने जब धूली माल थी तापर एपटे गोटे तावा नेबे एवं तावा को उल्टेकी ता पछपट को नेबे। कारण आम प्रिकसन आम नौचन जेहेतु जो अरख गछ टी विषाक्त होता है तार जो क्षीरटा आप छिड़ेला बेले हुसियार छिड़ेबे जब आखि पाखि पड़ो तो बहुत असुविधा हे। और अरख पत्र नहीं सारापर एथिरे आपण लगेबे टिके गुआ घी। तो ठीक अच्छे। तो ये गाई घी बा गुआ घी जोटा हम साधारण कही था। तो गुआ घी आपड़ दुई पटे अरख पत्र दुईटी जाक पत्र एपट सेपट कर भलसे लगे ने। आपड़ जो पिला बनाऊन तो गोटे पत्र भी हो तो भलसे टी घी लगेदेवे। देखो तो घी सांग मैंने आम कफ दूर करने बहुत भल कम करए। अरख पत्र तो आपण मैंने भी आगुरी शुणी थे बहुत लोक पाखु भी शुणी थे पुरा लोक जो अच्छा से आपको कही अरख पत्र किपर यूज कराए कफ को दूर करने। तो यहीपरि देखो घी लगे ने। देखो ये पूरा भलसे घी लगेदेली और घी लगे सारापर आम ताऊ को एवं गैस रे बसाई टी गरम करवा। ठीक अच्छे। तो बसई गरम करेंगे। गरम कलापर देखिए धीरे धीरे कलर हवा चेंज हो। जी गरम आपड़ सकी पारे सांग मैंने से गरम गरम रखिए और यहाँ नहीं आपण छाती उपर रखिए। पिला जी सकी पारे रखिए आपण मैंने जी सकी पारे रखिए। अधिक गरम रखिए अल्प हल्का गरम करेंगे जी गरम आप सकी पारे। तो पत्र को आप एपट सेपट कर भलसे गरम हल्का गरम करने और यहाँ नहीं आपण छाती उपर यह किसी समय लगे रखिए। देखिए किसी दिन आपड़ यह करूँ गोटे थर भी यूज कले देखिए आपको बहुत आराम मिले। आपड़ सबुदिन दिन में दुई थर कर दुई तीन दिन करेंगे देखिए आपंकर प्रथम थर में धीरे धीरे आपण कफ बाहर दूर हो। आपण कफ जो कष्ट पाऊे ताहा दूर हो। ठीक अच्छे। तो आप थे ट्राए कर देखूँ। तो द्वितीय रेमेडी चलते सांग मैंने देखा। तो यही रेमेडी सांग मैंने आम ना गोटे पैन और ए नहीं नियंतु गोटे कप क्षीर। गोटे कप क्षीर रे नहीं ने 2 गिलास पानी और यह आम गैस बसाइबा। तो से पकई ना 5-6टी रसुण को चोपा छड़े छोट छोट कर काटि पकई ने और यह गैस बसई फुटाइबे। तो से पर्यंत फुटाइबे जिते पर्यंत कि पानी सब न मरिकी आ गोटे आपंकर गोटे कप न हो 3 कप बसई पर्यंत गोटे कप हो से पर्यंत आप यह फुटेबे। तो देखो ये बहुत मोर मरीगला आ गोटे कप पाखापाखि अच्छी। तो गैस को बंद करने और यह छाणी ने। तो यह आप हल्का उषुम उषुम थी तो पीबे। दिन में आप थे 2 थर या पीबे। देखिए गोटे थर पीला पर भी आपको बहुत ही आराम मिले। आपण कफ जो थी आपंकर काश कफ यह बहुत आपको आराम मिले। आपण कफ पूरा पूरी दूर हो। तो सांग मैंने आप रेमेडी को थे ट्राए कर देखिपारे। देखिए आपको भल रिजल्ट मिले। तो सांग मैंने आज वीडियो आपण बहुत ही हेल्पफुल और बहुत ही भल लगी श्योर मु भावुची।